अस्सलाम वालेकुम। जी, आज का एक और टॉपिक है और वो है कि किस तरीके से आपको अपने ऑडियो में से हिसिंग साउंड रिमूव करनी है और वो जो पीछे एक नॉइज़ आ रही होती है इसको कैसे ख़त्म करना है और इसको प्रोफेशनल तरीके से कैसे एडिट करना है किसी भी साउंड को। अच्छा, बेसिकली पहले ये होता था कि लोग जो है ना ये ऑडेसिटी का यूज़ करते थे और यहाँ पर आके इस के अंदर अपनी वॉइस को आके इंपोर्ट करते थे और इंपोर्ट करने के बाद फिर यहाँ से इफ़ेक्ट्स में जाके आपने नॉइज़ वगैरह रिमूव वगैरह करते थे इसके अंदर से। और फिर उसके अंदर मज़ीद बहुत सारी चीज़ें होती थी, इक्वलाइज़र के अंदर जाते थे, इफ़ेक्ट्स डालते थे, फिर नॉर्मलाइज करते थे। तो जी, इस चीज़ को एडोबी ने ख़त्म कर दिया है और आपके लिए एक स्पेशल एआई टूल लेके आ गया है। अच्छा, एआई टूल के अंदर क्या करता है वो कि ये इसका लिंक है, ठीक है, लिंक है podcast.adobe.com। यहाँ पे आप जाएंगे, ये ऑटोमेटिकली आपके साउंड को ये एक प्रोफेशनल साउंड के अंदर कन्वर्ट कर देगा। इन्हेंस स्पीच का एक ऑप्शन है, आप यहाँ क्लिक करेंगे, ये एक आपके पास विंडो खुल जाएगी जहाँ पे आपने अपना साउंड इंपोर्ट करना है और फिर वहाँ पर आपने उसको ये आपको एआई के थ्रू उसको बिल्कुल प्रोफेशनल साउंड में कन्वर्ट करके दे देगा। अच्छा, यहाँ पर आपको अपनी वीडियो से पहले साउंड एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि मेरे पास ये एक है टूल, जिसे इसके अंदर से हमने वीडियो में से साउंड एक्सट्रैक्ट करेंगे। आप, मेरे पास एनी वीडियो कन्वर्टर भी है, आप एडोबी प्रीमियर भी कर सकते हैं और उसको वहाँ से यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं इसको यहाँ पर यूज़ करता हूँ, इंपोर्ट करता हूँ, ठीक है, और इसको MP3 में कन्वर्ट कर दूँगा मैं। ये सेटिंग गई हुई है मेरी। और एनी वीडियो कन्वर्टर के अंदर आप चाहे कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ करना चाहें आप करें, इसको कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। और ये मेरा ऑडियो आ गया यहाँ पर। कुछ नहीं करना, इसको हमने जस्ट जो विंडो है हमारी, यहाँ पर आके अपलोड में जाएंगे और हमने इस वीडियो का पाथ दे देना है वहाँ पे और ये ख़ुद ही इसको देखें इन्हेंस करने में लगेगा। ये अप टू 10 मिनट्स भी रहता है। अगर ज़्यादा लंबी वॉइस हो तो ये घंटों भी लगा सकता है, डिपेंड करता है। लेकिन ये दिन में एक दिन के अंदर आई थिंक 100 GB तक का इसकी लिमिट है फ़िलहाल। और 3 घंटे तक की रिकॉर्डिंग को ये एक दिन के अंदर आपको इन्हेंस करके देगा। तो अभी आपके सामने हो रहा है, ये हो जाए, ये देखें ये हो गया है। यहाँ पर आप साउंड भी सुन सकते हैं, ठीक है, ओरिजिनल वर्जन के अंदर भी और फिर उसके बाद इन्हेंस वर्जन के अंदर, और उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये देखें, ये देखें आप, ये देखें कितने अच्छे तरीके से उसने उसको इन्हेंस किया हुआ, एक प्रोफेशनल साउंड बना दिया इसके लिए। तो ये आपकी वीडियो को और इन्हेंस करेगा। अब उसके बाद आप यहाँ से डाउनलोड कर लें, ये आपके पास डाउनलोडिंग हो जाएगी और फिर उसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो ने आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर की होंगी और आपको आसान तरीका बिना किसी मेहनत के एआई टूल के थ्रू आप अपने किस तरीके से अपने साउंड को प्रोफेशनल और स्टूडियो के हिसाब से बना सकते हैं। थैंक यू।